नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे कि हमें छींक क्यों आती है। जी हाँ, आपने सही सुना कि हमें छींक क्यों आती है। किस कारण से आती है? छींकने के बाद माइंड रिलैक्स फील क्यों करता है? कुछ लोग कुछ सेकंड में ही बार-बार छींकते हैं। तो आइए दोस्तों खोजते हैं छींकने से जुड़े कुछ सवालों के जवाब। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, छींक इसलिए आती है क्योंकि जब हमारी नाक की श्लेष्मा झिल्ली या म्यूकस मेम्ब्रेन पर सुरसुराहट होती है, तो हमारा दिमाग फौरन ऑर्डर देता है इस सुसराहट को दूर करो। इसी सुसराहट को दूर करने के लिए हमारे फेफड़े प्रेशर क्रिएट करते हैं और नाक और मुंह से हवा तेजी से बाहर निकलती है, जिसे हम छींकना कहते हैं। देखिए, छींक आने के कई कारण हो सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट रीजन है कि जब हम धूल में सांस लेते हैं, जब जैसे धूल वाला पर्यावरण है उसमें सांस ले रहे हैं, ठीक है, जब हमें जुकाम होती है या जब हमें किसी चीज से एलर्जी होती है, ऐसे ही कई कारणों में से छींक आ जाती है। ठीक है, कभी कभी तेज प्रकाश में, देखिए ध्यान से सुनना ये वाला पॉइंट, कभी कभी तेज प्रकाश में दिक तंत्रिका जैसे ऑप्टिक नर्व कहते हैं, उसे उत्तेजित होने के कारण भी हमें छींक आ जाती है। कुछ लोग नाक दबा के छींकते हैं, ऐसा करना बहुत ज्यादा घातक है। ठीक है, कुछ लोग मुंह से छींकते हैं, ऐसा करना गलत है। ठीक है, आप नाक से ही छींकिए। देखिए, छींकने के बाद हमारा माइंड रिलैक्स फील करता है, क्योंकि जिस पार्टिकल को नाक की श्लेष्मा झिल्ली पर सुसराहट महसूस हो रही होती है, अब वह वहां नहीं होता है, तो हमारा माइंड क्या फील करता है? रिलैक्स फील करता है। कुछ लोग बार बार छींकते हैं, ऐसा उनकी एलर्जी के कारण हो सकता है। ठीक है, अब जब भी आप अगली बार छींकेंगे तो इसके पीछे का साइंस आपको पता होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए और ऐसे ही सवालों और जवाबों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में कोई सवाल आए तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। थैंक यू वेरी मच।